वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अबू हुरैरा वल्द मुनीर कयूम। अबू हुरैरा बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका पहला टेस्ट है? अच्छा ठीक है। हाँ जी, एक सवाल भी पूछना है आपसे। आप मुझे ये बता दें कि माउस किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर माउस दोबारा याद करना है। क्रिस्टोफर लैथम शोलिस ने तो कीबोर्ड इन्वेंट किया है। माउस किसने बनाया है? कीबोर्ड डॉगलस इंगलबर्ट। हाँ बेटा, ये नाम याद रख लें, भले मुश्किल आती है हमें लेकिन याद होने चाहिए। ठीक है, शाबाश, आप बैठें। चलें जी, देखते हैं कि अबू हुरैरा हमें क्या स्कोर देता है। शाबाश अबू हुरैरा बेटा। कंप्लीट हो गई है? अच्छा जी, माशाल्लाह। 43 स्कोर है। मिस्टेक्स हैं आपकी 35 और टाइम है आपका 1 मिनट 32 सेकंड। शाबाश अबू हुरैरा, इस हिसाब से आपका स्कोर बना है 10 15 20 बना है। 20 स्कोर बना है इसका। हाँ 22। ठीक है जी। ये 25 में से 20 स्कोर आपको जो है वो मिल गए हैं। ठीक है, शाबाश अबू हुरैरा। इसका मतलब है कि रिज़ल्ट आपका ठीक है। ये दोनों बुक्स ही आप ले लें। थैंक यू जी, शुक्रिया।